हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल यो फार्मेसी पर। फ्रेंड्स, आज हम लोग एक आयुर्वेदिक काढ़े की बात करेंगे जिसका नाम है डाबर हनीटस हॉट सिप आयुर्वेदिक काढ़ा। फ्रेंड्स, जो ये आयुर्वेदिक काढ़ा ये 100% सेफ है। ठीक है, चलिए इसके बारे में जानते हैं कि इसमें कौन कौन सा इंग्रेडिएंट है जिसके वजह से ये इतना पॉपुलर है। फ्रेंड्स, जो ये आयुर्वेदिक काढ़ा है इसमें मेन इंग्रेडिएंट क्या क्या ये देख लेते हैं। फ्रेंड्स, जो ये आयुर्वेदिक काढ़ा है, जो आपका डाबर हनीटस का हॉट सिप आयुर्वेदिक काढ़ा है, ये 15 पावरफुल आयुर्वेदिक हर्ब्स को मिला के बना है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये इमेजेस में, आपको इसमें जिंजर दिख रहा होगा, हनी जैसे दिख रहा है। ठीक है, धनिया का है, इसमें मरीचा है, ठीक है, वस्सा है, श्वेत जारिका है, ठीक है, शंख पुष्पी है, ये सब आपको जैसे दिख रहा है। कंतकारी है, ठीक है, सुंथी है, वारंगी है, पिपली है, कुलाजाना है, ठीक है, भूतरिन है, युवानी है, यस्ती है, सकारा है, मधु है, ठीक है। इसके अलावा कौन सा जिंजर है, फिर तुलसी। तो ये जो मेन इंग्रेडिएंट है ये काढ़े के अंदर, तो आप देख रहे हैं इसमें कौन इतना बढ़िया जो हर्ब्स को मिला के बनाया गया है। तो एक बहुत बढ़िया काढ़ा है। ठीक है, तो आप अगर इसको यूज करेंगे तो आपको ये बहुत फ़ायदा करेगा। तो चलिए देख लेते हैं आपको कौन कौन सा कंडीशन में आपको ये काढ़ा यूज करना है। फ्रेंड्स, अगर हम इसका की बेनिफिट्स की बात करें, ये जो काढ़ा है इसका मेन बेनिफिट्स क्या है, ये किस में यूज होता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये क्या करता है, ये हम लोग का जो कफ और कोल्ड होता है इसमें बहुत इफ़ेक्टिव है। ये कफ और कोल्ड को दूर करता है। ठीक है, आपको उसमें रिलीफ पहुँचाता है, सही करने में मदद करता है। इसके साथ साथ आपका जो सोर थ्रोट है, गले में जो खराश हो जाती है, गले में जो इरिटेशन होती है, उसको ये दूर करता है। ठीक है, इसके साथ साथ ये रेडी टू यूज़ इंस्टेंट काढ़ा है। सबसे बढ़िया बात क्या है कि आपको ये काढ़ा को बनाने के लिए ये अलग अलग औषधियाँ लेके बनाने की ज़रूरत नहीं है। ये बना बनाया काढ़ा है, सिर्फ आपको इसको क्या करना है, गर्म पानी में ऐड करके आप आराम से ले सकते हैं। तो यही इसका बेनिफिट है। ठीक है फ्रेंड्स, आप देखते हैं डायरेक्शन फॉर यूज, आपको ये काढ़ा को लेना कैसा है। स्टेप 1 जैसे कि आप इसमें दिया गया है, ऐड द सेचेट टू वार्म वाटर, टी और मिल्क। आपको क्या करना है, जो सेचेट होगा उसको फाड़ के गर्म पानी में उसमें ऐड कर देना है। स्टेप 2 में आपको क्या दिखाया गया, आपको क्या करना है, उसको स्टीर करना है। ठीक है, चम्मच डाल के गर्म पानी में जैसे आप ऐड किए रहेंगे उसको अच्छे से स्टीर कर लेना है, मिला लेना है। ठीक है, उसके बाद आप चाहें तो उसको ले सकते हैं, पी सकते हैं। अगर इसकी डोजेस की बात करें तो आपको जो एक सेचेट होता है, इन दिन में आप इसको चाहें तो 2 से 3 बार आप ले सकते हैं। ठीक है, जो आपको एक सेचेट जो ये है, आप इसको फाड़ेंगे और एक गिलास पानी में आप इसको डाल देंगे और दिन में कम से कम 2 से 3 बार आप पी सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, सब देख लेते हैं सेफ्टी इन्फॉर्मेशन। ठीक है, रीड द लेवल केयरफुली बिफोर यूज। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो पैकेट है उसको अच्छे से, जो लेवल है उस पर लिखा गया उसको अच्छे से पढ़ना है यूज़ करने से पहले। डू नॉट एक्सीड द रिकमेंडेड डोज, जितना आपको डोज प्रेफर किया गया होगा, प्रिस्क्राइब किया गया होगा, आप उतना ही लेंगे, उससे अधिक नहीं लेंगे। कीप आउट ऑफ द रीच एंड साइट ऑफ चिल्ड्रेन, आपको क्या करना है, अपने बच्चों से दूर रखना है, उनके नज़र से भी उनके आसपास रखना नहीं है। ठीक है, आपको दूर रखना है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। फ्रेंड्स, अगर आप लोग को यह वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और अपने दोस्तों, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करिएगा। धन्यवाद फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग।